यह है सैमसंग का डबल डोर 5 स्टार फ्रिज और इसकी प्रॉब्लम यह है कि ये कूलिंग नहीं कर रहा है और तमाम तरीके से टेस्टिंग करने के बाद हमें पता चला कि इसका कंप्रेसर तो ठीक है, लेकिन इसके अंदर जो कंडेंसर जाली है वो लीकेज है। अब क्योंकि इसके अंदरूनी जाली रिपेयर तो नहीं हो सकती है, तो हमने इसमें जुगाड़ पूर्वक नई जाली को बिठा दिया और फिर फ्रिज को पहली बार गर्मी का एहसास दिलाने के बाद हमने इसमें छेद कर डाल दी कैपिलरी ट्यूब। अब सभी तरीके की बाईपास सर्जरी को करके हमने लगाया इसमें वैक्यूम और इसके कंप्रेसर के पेट में गैस भर के अब इस एसी ने कूलिंग करके बिल्कुल हाहाकार मचा दिया है।